हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल बर्ड ड्रीम पे। तो गाइस, आज मैं सुबह आया तो रात में यहाँ पर बारिश हो चुकी थी। इसलिए बारिश होने के कारण मैं जो इनकी कहानी इनको जो सुबह डालता था वो कहानी गीली हो गई। इसलिए गाइस मैंने आज इनको क्या कहते हैं बाजरा दिया है। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं ये बाजरा खा रहे हैं या नहीं। गाइस ये बाजरा खा रहे हैं और सब बर्ड्स खा रहे हैं बाजरा।